गाइस, फिल्मों में किसी भी सीन का साउंड इफेक्ट कैसे बनाया जाता है, चलिए जानते हैं। नंबर 1 पर आता है मूवीज में दिखाई जाने वाला बॉम्ब ब्लास्ट का साउंड इफेक्ट, जिसमें ब्लास्ट का साउंड दिखाने के लिए बॉक्स पे डंडे से मारा जाता है और उस पर मिट्टी गिराया जाता है, जिसको आप इस वीडियो में देख सकते हो। नंबर 2, मूवीज में जो सांप के फिसकारने की आवाज़ आती है वो कुछ इस प्रकार रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 3, मूवीज में जो एम्बुलेंस के सायरन की आवाज़ आती है वह कुछ इस प्रकार रिकॉर्ड की जाती है।